हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू रिएक्शन वीडियो। तो कैसे आप लोग? तो आज की वीडियो बहुत ही धमाकेदार, बहुत ही बिंदास होने वाली है। तो ओरिजिनल वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हम वीडियो करते हैं स्टार्ट। आगे जाइए, आगे जाके सॉरी हाय गाइस, वेलकम टू आवर चैनल सिटी प्रैंक टीवी। आ चुका हूँ आज और एक न्यू वीडियो के साथ। तो गाइस, फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी को थैंक यू सो मच हमारे चैनल को इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए। हमारा जो टट्टी वाला प्रैंक था उसमें आप सभी का बहुत सारा प्यार मिला है, बहुत सारा कमेंट्स आया है कि भाई पार्ट 3 निकालो, पार्ट 4 निकालो, पार्ट 6 निकालो। गाइस, और एक बात, आप लोग वीडियो देखते हो मगर चैनल को भाई मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करो यार। सब्सक्राइब कर लो। आप लोग देख सकते हो 99% बंदे जो वीडियो को देखते हैं मगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो, फ्री में है, किया जाता है। और आज का जो वीडियो है वेट फाट वीडियो है। आप लोग प्लीज वीडियो एंड तक देखो, वीडियो में बहुत अच्छा रिएक्शन मिला है। हम लोग मिलते हैं वीडियो के एंड में। ये तो टट्टी है। गजब टोपी बात है। भैंसिया, ये कौन सा भाई प्रैंक है? टट्टी है। भाई बहुत जबरदस्त वीडियो। भाई आंटी कैसे हंस रही है? बाय बाय। भैया इधर बाथरूम किधर है भैया? आगे जाइए, भाई बहुत गंदा ग्रुप। आग दिया, आग दिया। भाई बहुत गंदा प्रैंक। शक्तिमान शक्तिमान शक्तिमान। कोई असर नहीं पड़ा भाई। हेलो। हाँ पापा। की बोला तड़ा? अरे पापा बाहर आए ना, उल्टा पुल्टा खा लिया, पॉटी हो रहा है, पॉटी। पाद हो रहा है खाली। अरे जाओ पाद मारे। No, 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 no. बहुत गंदे लोग रहते हैं यार यहाँ।
भाई बहुत गंदा प्रैंक है ये। बहुत गंदा प्रैंक है। यहाँ पे भी पा देगा भाई। अब पा नहीं रहा भाई, छोटा वाला जो माइक आता है ना, वो स्पीकर आता है JBL का, वो जेब में रखा, पीछे वाले जेब में। प्रैंक स्टार्ट। भाई बहुत गंदा प्रैंक है यार ये। भाई हाँ भाई कैसी लगी? बहुत खराब लगे इन लोगों को भाई। ঘর ভাড়া হঠাৎ করে जबरदस्ती भाई। Oh, no, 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 no. भाई चूतिया बनाया भाई, सच बोल रहे, चूतिया बनाया आपको। भाई इस वीडियो बहुत मजा आ रहा है। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वैसे तो नहीं होगे। शकल कैसी बन जाती है इन लोगों की। सही बता रहा हूँ भाई, शकल बहुत गंदी बनती है। फनी ही फिर। पता चल गया उनको भाई प्रैंक है। She got camera. मेरे पता था, इनको पता चल गया भाई। थैंक यू गाइस वीडियो देखने के लिए। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करो और वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करो। वीडियो का कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा कमेंट्स करके भाई हमें भी बताओ यार। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। गाइस वीडियो खत्म हो चुकी है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ऐसी फनी वीडियो देखने के लिए भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।